एक और न्यू वीडियो आ गया नैनो कार रेसिंग में। और यहाँ से सीधा आग लहराते हुए सीधा यहाँ से उड़ गया, बम फट गया और यहाँ से लाठी मारते हुए सीधा हेठ आ गया और यहाँ से हेठ जाते हुए सीधा एकदम धरती पे एकदम दोनों कंधे को पार कर दिया। चुम्बक को आर पार हो गया टपाक से और यहाँ से गोल गोल घुर किया और गुलाटी मार दिया और यहाँ से जाते हुए सीधे करते हुए सीधा उड़ गया, चेक पोस्ट पार कर दिया और यहाँ से सीधा एक चुम्बक के पास आ गया, गुलाटी मार के टेढ़ हो गया और यहाँ से सीधा उड़ गया और उड़ते उड़ते सीधे करते हुए सीधे हिट आ गया स्लो मोशन में। उड़ते हुए सीधे यहाँ से आर पार के सीधा चुम्बक से उड़ गया और बीच कंटेनर को पार करते हुए सीधे यहाँ से फंस गया। फंसते हुए यहाँ से निकल के सीधा उड़ गया और गोले को पार करते हुए सीधा यहाँ से कोशिश करते हुए सीधा उड़ गया और डिब्बे वाले को पार करते हुए सीधा यहाँ से फिनिश।